IFV फ्रंट लोड मशीन का नॉइज़ का प्रॉब्लम है। मैडम ने बताया बहुत ज़्यादा नॉइज़ करता है, साउंड बहुत ज़्यादा है। फिर हमने डोर के नीचे साइड का स्टोन को चेक किया तो प्रॉपर फिक्स था। फिर बाद में टॉप का कवर ओपन करके मैंने चेक किया तो ऊपर का स्टोन लूज़ था, बहुत काफ़ी लूज़ था। इसकी वजह से साउंड आ रही थी। तो हमने इसको टी पाने की मदद से प्रॉपरली तरीके से टाइट किया, फुल्ली टाइट किया। टाइट करने में कोई कसर नहीं छोड़ा, इसको प्रॉपर तरीके से टाइट कर दिया कि दोबारा लूज़ न होए। फिर मैंने टॉप कवर को रिफिक्स किया और अच्छे से लॉक बिठाया। फिर हमने डिटर्जेंट पाउडर का जो ट्रे होता है, ट्रे को भी प्रॉपर फिक्स किया और जो भी स्क्रू हमने निकाले थे सब अच्छे से डाला। डोर के सामने का जो गैसकेट होता है, जो रबर होता है, उसका स्प्रिंग भी अच्छी तरीके से फिक्स किया। इतने करते ही लाइट आ गई। लाइट कटी हुई थी तो फिर हमने मशीन को चालू किया, वॉशिंग मोड सेलेक्ट किया, कस्टमर को चालू करके दिखाया। फिर स्पिन मोड्स को सेलेक्ट किया और स्पिन पे चलाया। मशीन प्रॉपर तरीके से चल रहा है, स्मूथली चल रहा है, किसी तरह का नॉइज़ नहीं है। तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।